ये देखो, ये ज़रूरी नहीं कि सिर्फ मूंगफली ही खाया जाए। ये अभी खा रही है नीम के पत्ते। देखो इतना मूंगफली के दाने, रोटी, सेव सब खिलाए, फिर भी अभी ये नीम के पत्ते खा रही है। दातुन कर रही है, दातुन देखो। कई बार हमने इसको घास भी खाते हुए देखा है। एक बार तो नारियल के पत्ते खा रही थी। ये देखो, अभी नेक्स्ट आएगा।